माशाल्लाह जी 2-3 दिन की शदीद गर्मी के बाद आज अल्लाह का शुक्र है बारिश हुई है। और मंज़र आप देख सकते हैं कितना प्यारा मौसम हो चुका है। हर तरफ हरियाली है माशाल्लाह। ये हमारा ज़ात कश्मीर का बहुत सा प्यारा गांव है हमारा। देखें जहाँ तक नज़र आएगी आपको वहाँ तक हरियाली नज़र आएगी माशाल्लाह। और कितना खूबसूरत मंज़र है। बारिश हो रही है, ये कोसों के रंग देखें आप माशाल्लाह। बारिश का इतना प्यारा मंजर है, चेक करें।